दोस्तों, ये है इंडिया का ट्रक जो कहता है मैं आग से भी ज्यादा तेज चलता हूं, और ये है पाकिस्तान का ट्रक जो कहता है मैं बिजली से भी ज्यादा तेज दौड़ता हूं। दोनों कहते हैं अगली बार रेस होगी मुंबई से इस्लामाबाद तक। दोनों आ जाते हैं मुकाबले के मैदान में और दोनों दौड़ने लगते हैं, कभी इंडिया आगे तो कभी पाकिस्तान आगे। देखते हैं कौन जीतता है। इंडियन लाइक करो, पाकिस्तानी सब्सक्राइब करो।